हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की रेसिपी है काढ़ा। अगर आपको सर्दी, खांसी या फिर ज़ुकाम की प्रॉब्लम है तो आप इसे घर पे ट्राई कर सकते हो। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है तुलसी पत्ता, पुदीना पत्ता, दालचीनी और इलायची, और मैंने लिया है हनी। तो ये सब इंग्रेडिएंट्स से ही ये जो काढ़ा है इसे मैं बनाऊंगी। तो पैन पे मैंने पानी दे दिया है और पानी गर्म होने के बाद मैं इसमें ऐड करूंगी इलायची, दालचीनी, तुलसी पत्ता और पुदीना पत्ता। ये सारी इंग्रेडिएंट्स पानी पे ऐड करने के बाद गैस का जो फ्लेम है उसे मैं लो कर दूंगी और इसे 5 मिनट के लिए कवर कर दूंगी। तो 5 मिनट हो गई है और अब मैं इसमें ऐड करूंगी 2 चम्मच हनी। तो हनी मैंने ऐड कर दिया है और हनी ऐड करने के बाद गैस का जो फ्लेम है उसे मैं मीडियम कर दूंगी और इसे फिर से 5 मिनट के लिए कवर कर दूंगी। तो ये जो काढ़ा है एकदम तैयार है। अगर आपको सर्दी, खांसी या फिर ज़ुकाम की प्रॉब्लम है तो आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर कीजिए। और अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड पे जो बेल बटन है उसे आप ऑन करके रख दीजिए, तो मेरी हर वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिल जाएगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।